हाय नदीम। हनिया तुम्हारा कद तो बहुत छोटा हुआ करता था, सब तुम्हें कॉलेज में बोनी बोनी कह के बुलाया करते थे, और तुम्हारा इतना लंबा कद कैसे? हाँ नदीम, दरअसल मैंने अमेरिकन टेक्नोलॉजी का शाहकार इको हाइट मसाज सोल का इस्तेमाल किया, और देख लो इको हाइट की वजह से न सिर्फ मेरा कद बढ़ा बल्कि मेरी पिंडली और एड़ी का दर्द भी खत्म हो गया, और देख लो अब मैं बिल्कुल फिट हूँ। वाओ, इसका मतलब है इको हाइट लाजवाब प्रोडक्ट है। इको हाइट लाजवाब। हर किस्म के मुफ्त मशवरे के लिए व्हाट्सएप नंबर 031158000057। आप इको हाइट बजरिया डाक पोस्ट TCS लिपट मंगवा सकते हैं। फ्री होम डिलीवरी 034570000088 030411119934। वेबसाइट www.devaherbal.com।